हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे खांसी जुकाम के घरेलू नुस्खे। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ बूंदे नींबू की डालिए। दिन में 2 बार इसका सेवन करें। आपको खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलेगी। जितना हो सके गर्म पानी पिए। गर्म पानी पीने से गले में जमा कफ खुलने लगेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी मिला लीजिए। अब धीरे धीरे पीजिए। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणु से हमारी रक्षा करते हैं। हल्दी वाला दूध अगर आप रात को सोने से पहले पीते हैं तो बहुत ही जल्दी आराम पहुंचता है। गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। यह काफ़ी पुराना और असरदार नुस्खा है। इसमें गले को राहत मिलती है। अदरक, तुलसी ये दोनों के रस में शहद मिलाकर सुबह शाम 1-1 चम्मच पिए। खांसी जुकाम होने पर ठंडा पानी बिल्कुल ना पिए। गर्म सूप, चाय या गर्म पानी का सेवन करें। ज़्यादा तेल मसालेदार चीज़ें खाने से परहेज़ करें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।